everyone, so welcome back to my channel Rashmi's Travel Vlog and those who are new, welcome to my channel. So finally अभी क्या ना, आप लोग तो देवघर का ब्लॉग देख चुके हो. So अभी हम लोग नेक्स्ट एडवेंचर के लिए पता है कहाँ जाने वाले हैं. चलो 5 मिनट का टाइम देती हूँ. नहीं 5 मिनट नहीं दूंगी, कुछ सेकंड का टाइम देती हूँ. गेस करो. जो लोग मेरे साथ इंस्टाग्राम पे हो ना वो जानते होंगे. कर लिया? जो लोग कर लिए वेरी गुड. मैं भागलपुर जा रही हूँ और जो लोग नहीं किए वो जान लो मैं भागलपुर जा रही हूँ. एक्चुअली क्या है ना, मोस्टली लोगों को क्या लगता है भागलपुर में उतना कुछ है नहीं, बट दिस टाइम आई गो और मैं दिखाऊंगी कि वहाँ पे कितना कुछ है घूमने के लिए. सो स्टे ट्यून गाइस. और मेरी पैकिंग हो चुकी है. रात के बज रहे हैं ऑलमोस्ट 12 क्योंकि 11:49 हो रहा है. सो ऑलमोस्ट 12. 1 बजे मेरी ट्रेन है वनांचल. ट्रेन के बारे में मैं चल के स्टेशन पे बताऊंगी. फिलहाल घर खाली करते हैं. घर पे सब जगह हुए हैं मेरे लिए. ओके सो स्टे ट्यून. बाय बाय. सो फाइनली गाइस आई एम लीविंग. उससे पहले एक संस्कारी गर्ल भी लाइक सबका पैर छुएगी. पैर दो. दोनों पड़ दिया. हाँ पैर दो. माता जी पैर पैर पैर. यहाँ बैठे. बैग बहुत भारी है, नहीं उठेगा यार. बैठो. पैर दो. ये कौन सा संस्कार है बैठा के पैर छूने? पैर दो. दो. उठा के दो. मम्मी नहीं झुक पाएंगे उतना. मैं भगवान जी आई मीट यू सून. भगवान को बाय करना है. हाँ तो बाय बाय भैया. अभी झुक नहीं पा रहा है यार. जूता पहनना सीधा. बाय. मछली देख लेता है. मछली सूप पहुंचाइयो. सूप पहुंचाइयो. ठीक छो. दही खा लिया, मछलियों खा लिया. दहियो खा लेबो, मछलियों खा लेबो. और कुछ खाना अच्छा नहीं, बस सही सलामत वापस चलाना. ओके मामी. सो गाइस अब लॉजिकली आई एम रेडी टू गो. स्टेशन कैसे दुल्हन की तरह सजा हुआ है. ओह दिस इज सो ब्यूटीफुल. गाइस सो मेरी ट्रेन आ चुकी है. पूरा परेशान हो गया क्योंकि ना ट्रेन समय से पहले आ गई थी. मेरा सीट है S264. मैं दिखाती हूँ और ना ट्रेन के बारे में बता देती हूँ. आसनसोल से भागलपुर के लिए वनांचल, और अभी आसनसोल से भागलपुर के बीच में सिर्फ 2 ट्रेन चल रही है. एक है अंग एक्सप्रेस और एक है वनांचल. वनांचल रूट आता है रांची बोकारो होकर के, और जो अंग है वो झारखंड के दूसरे साइड जसीडी से आता है. मैं दिखाती हूँ आपको. सो गाइस ट्रेन का कंडीशन काफ़ी बेटर था. ये रहा मेरा सीट 64 जो कि मैं सेटअप कर ली थी क्योंकि पता है लाइट नहीं जला रही थी, सारे लोग सो रहे थे. अपर बर्थ था. बाकी का अपडेट सुबह दे. सो मॉर्निंग हो चुकी है. बाकी का अपडेट ना मैं स्टेशन पे उतर के दूंगी क्योंकि एक तो यहाँ पे क्राउड बहुत ज़्यादा है और कॉपीराइट लग जाएगा. पता है मैं बता रही हूँ ऐसा एक्सपीरियंस बिहार के ट्रेन का. लाइक हर दूसरा आदमी यहाँ पे भोजपुरी गाना बजा रहा है ट्रेन में. मैं कुछ बोल ही नहीं सकती हूँ. आई एम स्पीचलेस काइंड ऑफ थिंग. सब मैं नीचे जाती हूँ, मतलब ट्रेन रुकती है तब जाती हूँ एंड देन मैं अपडेट करती हूँ कि ट्रेन का जर्नी कैसा रहा. पता है मुझे ना एक बड़ा मस्त चीज़ सीखने मिला है, वो मैं उतर के बताऊँगी. यहाँ पे नहीं बता सकती. ओके सो स्टे ट्यून्ड. ये पता है क्या, मैं साइबन साइड एंटर कर गई थी और इतना प्यारा लग रहा था. एक तो अभी ठंड के टाइम में तो सरसों का खेती होगा अभी सारे जगह पे. ये देखो एकदम येलो. माय गुडनेस इतना पीसफुल लग रहा था ना ये देखने में. गाइस फाइनली उतर चुके हैं. पता है मैं बताती हूँ कहाँ उतरी हूँ. कहलगांव में.
भागलपुर जाने वाली थी बट नहीं गई। देयर इज़ अ रीज़न ये था कि देखो बीइंग अ मिडिल क्लास गर्ल मेरे को ना कम बजट में घूम के आना है। मम्मी ज़्यादा पैसे नहीं दिए मेरे को, बस परमिशन मिला है घर से। सो आई थॉट कि होटल विल नॉट बी इन माई बजट, सो आई शुड गेट सेटल इन हॉस्टल में। सो भागलपुर में ना मोस्टली हॉस्टल्स वैकेंट नहीं थे क्योंकि यहाँ पे इंटर के एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं, तो सारे हॉस्टल्स वगैरह फुल थे। बट कहलगांव में 2 रूम खाली था, जिसमें एक मेरी फ्रेंड का रूम है, वो है मनीषा। सो मैं रूम टूर दूँगी और मैं बोली थी ना कि मैं कुछ दिखाऊंगी कि मैं क्या सीखी हूँ ट्रेन में। यार मैं रात भर ट्रेन में सोई नहीं हूँ कि नहीं, इमेजिन पता है क्या सीखी हूँ मैं ट्रेन में। 3 टाइप के खर्राटे होते हैं। पहला ऐसा, दूसरा, तीसरा, 3 टाइप के खर्राटे होते हैं वो मैं। एंड मनीषा आती है तो मैं रूम टूर देती हूँ। रूम उतना कुछ खास नहीं है, हॉस्टल्स में कैसा ही रूम होगा यार। और मैं ये सोच रही हूँ ना कि ये व्लॉग इतना ही दूर डाल दूँ क्या, ये मतलब नेक्स्ट व्लॉग्स डालूँगी अच्छे से, ये इतना ही दूर डाल देती हूँ, डाल ही देती हूँ। आप लोग तो है इतना अच्छे, प्यार तो दोगे ही मेरे को। सो नो इश्यूज़। सो मैं बता रही थी ना मेरी फ्रेंड मनीषा आ रही है तो मैं उससे मिलाती हूँ। मैं मिलाती हूँ, देखो। होल्ड ऑन देयर शी इज। हाय बोलो। सो पता है क्या, लाइक हॉस्टल में तो ऐसे मतलब ये भी ना इंटर का एग्ज़ाम देने ही आई है, ऐसे ये कटिहार में रहती है। सो उतना कुछ ज़्यादा लाइक वेल डेकोरेटेड नहीं है, बट हाउ मच लाइक यू विल गेट इन दिस मच अमाउंट, तो काफ़ी है लाइक फॉर सर्वाइवल इट इज़ ओके, इट इज़ गुड। मैं दिखा दी हूँ बैक कैमरा से एक टूर देती हूँ, बड़ा गंदा सा टूर देने वाली हूँ। वेट होल्ड ऑन। देखो यहाँ से एंटर करोगे, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ एक बाथरूम मिलेगा, यहाँ से एंटर करोगे कुछ नहीं है, वो भारत माता का फ़ोटो है। इधर छज्जा है, छज्जा के ऊपर सारा सामान है। इधर मनीषा है, इधर मेरा लगेज है, ये बेड है, और इधर गैस है जिसमें मनीषा खाना बनाती है। क्या मनीषा है ना, अब मनीषा भी खाना बना के खिलाएगी क्या मनीषा? और फिलहाल इसके अपोजिट में बहुत अच्छा सा व्यू है। आई विल शो यू गाइस, ये देखो और दिखाऊं, ये पता है क्या क्या अभी आलू लगा हुआ है, बट अभी आलू इसमें उगे नहीं है। छितोबा दूर से दिखाती है वही बहुत है है ना। सोच रही हूँ ना ये ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं इतने दूर से आसनसोल से भागलपुर आई हूँ सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, ठीक है। इतनी कम बजट में इतना बड़ा ट्रैवल कर रही हूँ मैं। और एक बात पता है क्या, मैं लाइफ में पहली बार अकेले ट्रैवल कर रही हूँ इतना दूर का। अकेले ट्रैवल की हूँ, देवघर गई थी मैं, तो वो 2 घंटे का ही रास्ता था, ये 8 घंटे का रास्ता। सेकेंड कि ये नाइट का ट्रैवल है, सब कुछ अकेले मैनेज करना है, तो सब कुछ मैं किसके लिए कर रही हूँ, आपके लिए कर रही हूँ, ठीक है। तो अच्छे इंसान की तरह जाओ, नीचे सब्सक्राइब लिखा होगा उसको सब्सक्राइब करो, साइड में बेल आइकन होगा उसको प्रेस कर देना, और वीडियो लाइक ज़रूर करना, ठीक है। ओके बाय बाय, लव यू ऑल।